हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi 12 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके मोबाइल फ़ोन से कॉल के समय जो है ना आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं? आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है जब भी हम कॉल पे बात करते हैं तो आवाज़ आती नहीं है ठीक से, ठीक है? तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है? देखिए, सबसे पहले तो आपको जो अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार रिबूट कर लेना है। इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उँगली से दबा के रखना है। आपका एक पेज आता है, इसमें आपको बीच वाला बटन जो है रिबूट की तरफ सरकाना है। इससे आपका फ़ोन ऑटोमैटिक स्विच ऑफ होके ऑटोमैटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है, हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है? अगला काम करना क्या है, मोबाइल फ़ोन में ना आपके ये फाइल का ऐप होता है, गूगल फाइल का ये ऐप होता है, इसे ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ये ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है? अब इसके अगले पेज में सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप पे टैप करना है। अब इस पेज में आपको ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम। एंड्रॉइड सिस्टम के ठीक सामने आपको 3 डॉट पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में ना ऐप इन्फो का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको अगले पेज में स्टोरेज का ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है? ये पेज आएगा, इसे ओके करना है। आपका ये कैच के सामने वाला डेटा 0 हो जाएगा, ठीक है? अब देखिए, अगला काम करना ये है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिक्योरिटी अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ना सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन टैप करेंगे, तो आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड, इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना? अब देखिए, एक काम और करना है, आपके फ़ोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है ना, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल-मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण आवाज़ जो है ठीक से आती नहीं है या फिर बिल्कुल ही नहीं आती, ठीक है ना? अगला काम ये करना है कि मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं ना, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ना फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में सबसे नीचे इरेज़ ऑल डेटा पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में ना फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले ना 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए, या आप अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए इस बैकअप के बटन पे दबा के, ठीक है? और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, इससे आपकी प्रॉब्लम जो है ना सॉल्व हो जाएगी।